हरिओम तत्सत नमः। ओम नमः शिवाय। नमस्कार। हरिओम तत्सत नमः। ओम नमः शिवाय। नमस्कार। आए आज मनभावन कविता का आनंद ले लिया जाए। कविता की शीर्षक है नेफ्ट की खबरें। कविता की शीर्षक है नेफ्ट की खबरें। रंगमंच पर कलाकार आते हैं, अपने रंग ढंग दिखाते हैं, ठोर हिलाते हैं, डोलाते हैं। दर्शक उनके हाव भाव से ही कुछ समझ पाते हैं। हाँ, नफत्ते की कुछ धीमी धीमी आवाजें आती हैं, पर्दा उठता है, नाच गान होता है, तबला डुग्गी बजता है, सभी ताली बजाते हैं, ठाका हो होता है। तत्काल नफत्ते की आवाजें गुम हो जाती है, फिर पर्दा उठता है, भीम काय आदमी प्रवेश करता है, दूसरी ओर घुमावदार दो सींग वाले प्रवेश करता है। मूछे काली काली, आंख दांत चमकीले, चमचमाती दो तलवारें एक दूसरे से टकराकर चमकने लगता है, फिर नृत्य की आवाजें गुम हो जाती है। यह दृश्य दर्शक एक दूसरे के गर्दन पर सवार होकर देखने में बेसुध हो जाता है। पर्दा गिरता है, नर्तकी की ताल शोर शराबे के बीच, नर्तकी की ताल थिरकने लगती है, शोर शराबे के बीच सभी खो जाते हैं। प्रेम गाथाएं इन शोर शराबे में दब जाती है, बस एक कहानी बनकर रह जाती है। अगली कविता की शीर्षक है पैसा ही नैया है। मन में गूथो आटा, हाथ में नो आए पैसा, नो खाए मुंह बताशा, मन में गूथो आटा। वादा करो या इरादा, जिस पर करो भरोसा, हाथ लगे निराशा, वादा करो या इरादा। घर में गिनो आना, दाना मिले नो खाना, आना का नो राह जमाना, घर में गिनो आना। ऐसा करो या वैसा, पैसा न रहे तो कैसा, जैसा को तैसा, ऐसा करो या वैसा। प्यार करो या झगड़ा, खरा करो तमाशा, ढोसा मिले न समोसा, सबसे बड़ा रुपया भैया, सबसे बड़ा रुपया। अगली कविता की शीर्षक है ललक। कई दिन बीत गए, बेटा सीमा पर लड़ने गया था, अब तक लौट कर नहीं आया। बेटा की सूरत देखने के लिए मां की चेहरे पर एक ललक थी। प्रीतम प्रदेश गए, कई महीने बीत गए, कोई बात नहीं। ननद देवरों के संग फगुआ में रंगों में रंग शरीर रंग गए, पर साजन के रंग में रंगने की प्रिया के मन में एक ललक थी। शाम हो गई थी, चारों तरफ अंधेरा छा गया था, आकाश में तारे टिमटिमा रहे थे, पर द्वितीया का चांद मन में देखने की एक ललक थी। शोर हंसता रहा, सबों को हंसाता रहा, खुद गम की घूंट पीता रहा,
आंखों में आंसू की कोई परख नहीं, दूसरे के गम को बांटते रहा, पर उन्हें गम से चूर क्षण में कोई हंसाए, मन में एक ललक थी। नेताजी आए, भाषण सुनाए, देश विदेश की खबर बताए, योजना परियोजना के बांध बनाए, पर रोटी का नाम सुनने को मन में एक ललक थी, मन में एक ललक थी। अगली कविता की शीर्षक है काश ऐसा होता। सागर तू पानी के धनी हो, प्यास बुझा नहीं सकते, बादल तू बरसने में झरी हो, मन नहला नहीं सकते। वाह। हवा तू पत्तियां उड़ाने में माहिर हो, विपत्तियां उड़ा नहीं सकते, हिमराज तू बर्फ के बादशाह हो, रोष ठंडा नहीं कर सकते। वाह। मनुष्यों प्राणियों में तू श्रेष्ठ हो, शैतानियत को छोड़ नहीं सकते, विष तू जीवों को मारने में सक्षम हो, दुर्गुणों को मार नहीं सकते। विष तू जीवों को मारने में सक्षम हो, दुर्गुणों को मार नहीं सकते, दुर्गुणों को मार नहीं सकते। वाह। अगली कविता है जिसका शीर्षक है तारे। असंख्य तारे नजर के प्यारे, क्या कहते हैं सारे, इनकी दुनिया अंधेर है फिर भी वे चमकते हैं। अपनी चमक से दुनिया को चमकाने का भरसक प्रयास करते हैं। क्यों? सूरज की किरणें इनके सामने बाधाएं बन जाती है, बादल इनसे टकराने को आतुर, फिर भी वे कभी नहीं होते व्याकुल। न घबराहट, न उदंड तर्पण, न कभी रहती है चेहरे पर उदासी, हवा के झोंकों से परे घमंड अहंकार की तूफान इन्हें जरा भी नहीं छू सकता। कुछ बड़े दिखते हैं तेज छोट भैया तारे, मध्यम मध्यम दिखते हैं बड़े न्यारे, क्या कहते हैं ये असंख्य तारे, क्या कहते हैं ये असंख्य तारे। वाह। अगली कविता की शीर्षक है मोमबत्ती। जला जलता रहा, जला जलता रहा, आंसू बहाता रहा, जब तक जला प्रकाशित करता रहा, अंततः खुद को जला गया, अंततः खुद को जला गया। अगली कविता है आसक्ति। ये तो बता तुम कौन हो, सपनों में आती हो, नींद से जगाती हो, अपनी बातों से बहलाती हो, मेरी उलझनों को बेझिझक सुलझा जाती हो। ये तो बता तुम कौन हो। परी बनकर तुम आती हो, नींद से जगाती हो, प्यार की बातों में उलझाती हो, देश विदेश प्यार की दुनिया अपनी परियों की पंख पर बिठा कर शेर कराती हो। ये तो बताओ तुम कौन हो। प्रेरणाओं की खुशबू से एहसास कराती हो, गैसों की छांव में सुलाती हो, मेरे बोझिल सिर को कोमल हाथों से सहलाती हो, खवाओं से सुंदर चेहरे वाली, ये बताओ तुम कौन हो। मेरे जीवन से क्या रिश्ता है तुम्हारा, मेरे जीवन से क्या रिश्ता है तुम्हारा, मेरे सपनों परियों की रानी, मुझ पर मेहरबानी की क्या राज है तुम्हारा, तन मन से खूबसूरत वाली, ये बताओ तुम कौन हो, ये बताओ तुम कौन हो। सोचा था हमने कभी इस दुनिया में हमसे ज्यादा कोई दूसरा बदरंग नहीं होगा कहीं, मनहूस हो गया था इस जीवन से
तूने आकर जीने की जिज्ञासा फिर से जगा दिया मुझ में। ये तो बताओ तुम कौन हो, ये तो बताओ तुम कौन हो। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है कौन किससे तंग है। बाप तंग है बेटा से, बाप तंग है बेटा से, राज तंग है नेता से, तन तंग है फैशन से, घर तंग है घरवाली से, धर्म तंग है धर्मावलंबी से, शासन तंग है प्रशासक से, राशन तंग है वितरक से, भाषण तंग है वक्ता से, हड़ताल तंग है हड़ताली से, आबादी तंग है आजादी से, शांति तंग है शांति मिशन से, जाति तंग है जातीयता से, पैसा तंग है बजट से, पेशा तंग है गजट से, योजना तंग है घोषणा से, अपना तंग है अपनों से, कविता तंग है कवियों से, कविता तंग है कवियों से। वाह वाह। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है मेरी भी तमन्ना है। मेरी भी तमन्ना है कुछ कर दिखाने का, हर किसी को कोई न कोई अवश्य तमन्ना रहता है। कांटों की सेज पर खिलकर सुगंध बिखरने का कुसुम की तमन्ना है, हर पल शोला में जलकर जग चमकाने का सूरज की तमन्ना है। शहीदों की भी एक तमन्ना थी स्वतंत्रता दीप जलाने का, मेरी भी तमन्ना है कुछ कर दिखाने का, स्वतंत्रता दीप सिखा जलाए रखने का, स्वतंत्रता दीप सिखा जलाए रखने का, मेरी भी तमन्ना है, मेरी भी तमन्ना है। अगली कविता की शीर्षक है खुश नसीब ये घड़ियां। इंतजार की घड़ी बड़ी होती है कठिन, मगर आशा की सी झिलमिलाती किरण दिखती है बड़ी रंगीन। इंतजार की घड़ी बड़ी होती है कठिन, थकान भरी पलकों से जब लटकती है ये नन्ही नन्ही बूंदें, बड़ी ही सुहावनी लगती है कोपल पर ढरकते सुनहरे ख्वाब की ये गोलियां, मानो की तरह सतरंगी रेशमी किरणों से लपेटी ये मोतियां, कितनी लुभावनी होती हैं इंतजार की घड़ियां, कितनी लुभावनी होती हैं इंतजार की घड़ियां। काश मुझ पर भी किसी की हुई होती मेहरबानियां, बड़ी इत्मीनान से गिनता ये सुहावनी इंतजार की घड़ियां, गिनती ये इंतजार की घड़ियां। अगली कविता है हम मनुष्य। फुर्सत में है कोई हंस लो, फुर्सत में है कोई हंस लो, रोने को जिंदगी है खाली। फुर्सत में है कोई हंस लो, रोने को जिंदगी है खाली। अभी तुम्हें उतार चढ़ाव की कितने खेलनी है पाली। फुर्सत में है कोई हंस लो, रोने की जिंदगी है खाली। अभी तुम्हें उतार चढ़ाव की कितने खेलने हैं पाली। सांस टूटती है जुड़ती है, आशाओं से बंधी रहती है, शक्ति क्षीण होती है, समय के साथ ढलती रहती है। पैर डगमगाता है मगर उम्मीदों की डगर पर चल पड़ता है इस ख्याल से कि दूरियां जो तय करनी है। पर पैरों में माया की घुंघरू, पैरों में माया की घुंघरू बांध रखे हैं भारी भरकम, जिसमें चाह पैसा नाम अरमानों की झुनकी जरी है। इन रुनझुन की आवाज कानों में दिलों दिमाग में गूंजती रहती है। अंतरात्मा की पुकार इन आवाजों में खो जाती है।
विलीन हो जाती है। अपनी आस्था को समय की घिसते जीवन में सुनने समझने को फुर्सत रहती है कहाँ, सुनने समझने को फुर्सत रहती है कहाँ। काश मानव जीवन ऐसा होता, अपने अस्तित्व को पहचान पाता, अपने अस्तित्व को पहचान पाता। वाह। अगली कविता जिसके शीर्षक है हम भी कितने अजूबे हैं, हम भी कितने अजूबे हैं। अपरिचितों के बीच परिचय बनाते हैं, मुंह बोली नाम कहलाते हैं। कभी गधेपन की चाल में आते हैं, कभी लोमड़ी के रूप दिखाते हैं, तो कभी हाथी वदन सा बघारते हैं, कभी सींग की मौसी बन पुचकारते हैं, तो कभी भींगी बिल्ली बन जाते हैं। हम भी कितने अजूबे हैं। कभी ना को हाँ को ना कहने में गिरगिट की चाल बदलते हैं, अपनी हाँ में हाँ कहलाने में थकते कभी नहीं है। निजी स्वार्थ पैसे नाम के पीछे भागते फिरते रहते हैं। हम अब मरे तब मरे, पर मरते नहीं गिरते नहीं, बस अंतिम सांसों पर दौड़ते रहते हैं। मौत की टीले पर बैठकर अमरता का आकाश निहारते हैं। हम भी कितने अजूबे हैं, हम भी कितने अजूबे हैं। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है एक कदम का फासला। एक कदम का फासला कभी पूरा नहीं होता, जिंदगी भर नापना। कदम उठता है बढ़ जाता है, अगला कदम रह जाता है अधूरा। एक कदम का फासला कभी पीछे मुड़कर नहीं देखता है रागीर, कभी पीछे मुड़कर नहीं देखता है रागीर। कदम का फासला गिनता रहता, अगला कदम आने वाले कदम का फासला। एक कदम का फासला रह जाता है अधूरा का अधूरा, रह जाता है अधूरा का अधूरा। अगली कविता जिसकी शीर्षक है जिंदगी। जिंदगी एक सफर है, जिंदगी एक सफर है, हर कदम प्रतिस्पर्धा है। सांसों की डगर पर धड़कन एक कदम है, जिंदगी एक सफर है। आंखों की ज्योति में जिज्ञासा एक दिशा है, मन की स्थिरता जिंदगी की चाल है, जिंदगी एक सफर है। वचन में मधुरता हर्ष स्वभाव में सरलता, वचन में मधुरता स्वभाव में सरलता। हर्ष विषाद की गतिरोध में जिंदगी की संतुलन है, जिंदगी एक सफर है, जिंदगी एक सफर है। हर इच्छा धड़कन की तरंग है, हर इच्छा धड़कन की तरंग है। हर सफलता जिंदगी की चुनौती है, हतोत्साह की धड़कनें लड़खड़ाती कदम है, जिंदगी एक सफर है, जिंदगी एक सफर है। हर कोई सोचता है, हर कोई सोचता है करके दिखाना है, पर कर नहीं पाता है, यह सिर्फ एक बहाना है, जिंदगी एक खिलौना है, जिंदगी एक खिलौना है। वाह वाह। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है इंतजार। वो दिन कब आएगा, वो दिन कब आएगा जब कल को भुला पाएगा। वो दिन कब आएगा जब कल को भुला पाएगा। भारत के गगन में सितारे सारे आम मुस्कुराएंगे। भारत के आंगन में गगन से उतरकर चांदनी इठलाएगी। वो दिन कब आएगा जब कल को भुला पाएगा।
जो कल ने किया सो बीत गया, जो कल ने किया सो बीत गया, पर याद नहीं गई कल अपने साथ बवंडर लेकर आया और चला गया। साए साए हवा के संग संग थिरकता रहा कल का बवंडर, धाए धाए धराम धाए ठनकता बादलों के संग संग राग मिलाता रहा। तीन रंगों का आंचल धूर्षित रंग में रंगता रहा, पर पीछे छोड़ गया वीरान आक्रोश का ठूठ ठाठ उजार मधुवन की काया। भारत की छाया जीवन के हर मोड़ पर कल की काल की छाया। वो दिन कब आएगा जब कल को भुला पाएगा। शांत पवन सुरभि मनन उन्मुक्त नील गगन से झुंझलाए भोरे को सुख उगाएगा, जो टूट ठाट परी मधुवन की कलियों को खिलाएगा। भारत के आंगन गगन में चमन बहार छाएगा, वो दिन कब आएगा जब कल को भुला पाएगा। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है उद्घोष। शंख की आवाज नहीं, शंख की आवाज नहीं, तप की निशान नहीं, हर तरफ विलास विलास चल रही है दबे पांव, काली छाया का संताप। वोट मोह की हवा में महंगाई की गिद्ध चोंच बाए उड़ रहा है यहाँ वहाँ, बेबस तरफ रहा आज का हिंदुस्तान यहाँ, आज का हिंदुस्तान यहाँ। धनुष का टंकार नहीं, जय घोष का उन्माद नहीं, गदा में भार नहीं, धर्म का मान नहीं, कदम बंशी का तान खो गया है यहाँ वहाँ, कृष्ण को पुकार रहा आज का हिंदुस्तान यहाँ, कृष्ण को पुकार रहा आज का हिंदुस्तान यहाँ। जय का जय गान नहीं और दम्य का मिसाल नहीं, सौम्य का राग नहीं, शौर्य का राज नहीं, भय भ्रांति का जाल बिछा है यहाँ वहाँ, बंशी की तान सुनने को तरस रहा आज का हिंदुस्तान यहाँ, आज का हिंदुस्तान यहाँ। हे भारत माता के पुत्र, कब तक सोते रहोगे चिरकाल, उठो जागो देख देश का दशा हाल, कितना बन गया है बेहाल, उजड़ गया है देश का आजाद। वंशवाद की आंधी में राष्ट्रवाद की धज्जियां उड़ रही है यहाँ वहाँ, जातिगत धर्मांध में त्रस्त है आज का हिंदुस्तान यहाँ। सफेद पोश में सत्ता के मोह में लोमड़ी गीदर के संग संग चल फिर रहे हैं डगर डगर, अलाप कर रहे हैं मगन मगन, आंसू बह रहे हैं मगरमच्छ के यहाँ, गजट बजट की प्रचंड तरंगों से उमस रहा है आज का हिंदुस्तान यहाँ, आज का हिंदुस्तान यहाँ। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है जय घोष। उठा लो गांडीव आज का अर्जुन, उठा लो गांडीव आज का अर्जुन, मिटा दो आज राजमोह का दम्भ, सामने सभी खड़े हैं। उठा लो गांडीव आज का अर्जुन, मिटा दो आज राजमोह का दम्भ, सामने सभी खड़े हैं। लगते हैं अपने जाने पहचाने, अपनों में हैं परे परे, अर्जुन तुम क्या सोच रहे हो खरे खरे। बीती इतिहास दोहराने की, नया इतिहास बना डालो आज की जमाने की। अर्जुन तुम क्या बाट जो रहे हो खरे खरे, आज नहीं है सारथी कोई, कृष्ण सखा तुम्हारा कृष्ण सुदामा सब हैं बटे बटे, तेरा रथ संभालने वाला है नो कोई, आज नहीं कोई उपदेश देने वाला, सब हैं उपदेशक अरे परे। चढ़ाओ बाण तरकश पर, मिटा दो आज खरे खरे, मिटा दो आज खरे खरे। आज न कोई रणभेरी है,
नो कोई युद्ध स्थल, हाथी घोड़ा सजे धजे, धन पद सत्ता की माया है, चक्रव्यूह की घेरा है, अभिमन्यु को नहीं अर्जुन को ललकारा है, अर्जुन को ललकारा है। देख क्या रहे हो अर्जुन, उठाओ गांडीव, मिटा दो अत्याचारी की छाया, खरे खरे नया इतिहास बना डालो, आज का युग हुंकारा है, नया इतिहास बना डालो, आज का युग हुंकारा है। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है बिछुड़ते पल। जाना है जाने दो, जाना है जाने दो, रोको मत जाने दो, रोक न सकोगे रोको नहीं, जाना है जाने दो। आंसुओं को रोको नहीं, बहता है बह जाने दो, मन का दुख बह जाने दो, पकड़ो नहीं बांधो नहीं, रख न सकोगे, जाना है जाने दो, जाना है जाने दो। रख सकोगे तो रख लो उसे, रख सकोगे तो रख लो उसे, हृदय स्थल में बस जाने दो। उतारना है उतर जाने दो, स्मृति पन्नों में उतर जाने दो, जाना है जाने दो, मत रोको उसे, जाने दो, रोक न सकोगे उसे तुम, जाना है जाने दो। अगली कविता है जिसकी शीर्षक है क्या सीखना है। निराश न होना, धैर्य न खोना, जीवन पौधे को संजोए रखना, विपदाओं में रहकर नित्य फल, खुश रहना, कांटों पर खिलना, गुलाबों से सीखो। हर मुसीबतों का सामना करना, कभी न घबराना, मुंह न मोड़ना, झरना से सीखो कदम बढ़ाना। दूजनों के बीच में रहकर सजनता का फूल खिलाना, कीचड़ में रहकर सुरभि फैलाना, कमल से सीखो, झरना से सीखो। दूजनों के बीच में रहकर सजनता का फूल खिलाना, कीचड़ में रहकर सुरभि फैलाना, कमल से सीखो। महानों का महानता, फलदार पैरों से सीखो, नम्रता का शीश झुकाना। अगली कविता है कोमलता में सजनता। हरी हरी कालीन पर दोपहरिया चादर बिछी है, रंग बिरंगे कली कलियां मखमल सी सजी है। आते जाते मुसाफिर अपना मन मशोश रहा है, रंग बिरंगे मखमल मेहमान को मोह रहा है। इन हरियाली कालीन पर अपना रोब क्या दिखाए पछिया पर, रंग बिरंगे सुवासिका मखमल से खुद बन गए सुवासित बसंती। कोमल कोमल नव किसलय सी धूप बड़ी महान भावुकता से समा लेती है अपने में ज्वलंत कृष्ण धूप। कभी मुख मलिन न होता तनिक, हरियाली प्यार दर्शाता मुसाफिर को तरसाता। इन भावुक चेहरा को देख मोहित हो जाती है ममता मई निशा रानी, अपनी काली काली आंचल में छिपा लेना चाहती है, मगर यह देख संदिग्ध हो जाता है रात के मुसाफिर। कहीं निशा की आंचल से सोता हरियाली कालीन, कालीनों पर जाए ओहरा देता है अपना चांदनी चादर। वाह। इधर निशा रानी अपनी काली काली जुल्फों में गुथी हीरक मोती मनिया सितारों को निकाल निकाल कर सजाने लगती है चांदनी चादर मदहोश। हतपर्व रह जाता दिन के मुसाफिर, नजर किरणों के सामने झिलमिलाता सोता, रत्न जरित हरियाली कालीन को देख, कालीन को देख। अगली कविता का शीर्षक है
बहुत दिनों के बाद। आई मिलन की बेला बहुत दिनों के बाद, अमावस के बाद। घुंघराले काली जुल्फों के बीच खिल आया है चांद, जैसे व्यहस्ता मधुरिमा ठोर मन लुभा रही है। जराऊं हीरक मोती तारे, घुंघराले केश घनघोर। वाह। आई सुहाग की बेला अमावस के बाद। शर्मा रही है, घबरा रही है, छुपाने की अपने को भरसक कोशिश कर रही है। चांदनी घूंघट और बहुत दिनों के बाद आया उधर से एक बादल का टुकड़ा, छरने लगा बेशर्मी लफंगा। कभी आगोश में उलझाता, कभी हवा के साथ मचलता उठलता इठलाता, कभी ओझल हो जाता मन चला बादर। क्यों आ जाता है बेशर्मी तू हम में शेरने, जा अभी नहीं फिर कभी आना। बहुत दिनों के बाद आई है सुहाग बेला अमावस के बाद। थकी थकी नयन सुस्त भरी वदन, सिकुड़ती जा रही है शर्मीली चांदनी वदन। अमावस के बाद आया है सुहाग बेला बहुत दिनों के बाद, आया है सुहाग बेला बहुत दिनों के बाद। बस आज इतना ही। धन्यवाद।